दुकान है खानपुर में हिमालय पहलवान के नाम से। मैं घुटना वगैरह ठीक कर देता हूँ, चाहे किसी भी प्रकार के घुटना में दर्द हो, हड्डियाँ घिस गई हो, रेशा खत्म हो गई हो, पानी भर गया हो, गठिया बाय हो, इन सभी प्रकार की बीमारी मैं ठीक कर देता हूँ घुटना से। इनकी कितने दिन से दर्द है बहन जी? इधर देख के बोलो। 1.5 साल से। 1.5 साल से इनकी घुटने में दर्द था, नहीं ये उठ सकते थे न बैठ सकते थे। मैंने इनको सिर्फ एक बार लेप लगाऊँ अपना, मेरे अपने लेप से आप बताइए कितना फ़र्क है? पहले से बहुत। अब एक लेप में ये उठने बैठने लग गए। मैं कुछ नहीं करता, ये मेरे लेप है, हमारे बाप दादा के बनाया हुआ। एक बार जिसके घुटने में लगा देता हूँ, एक बार में कहते हैं हाँ जी पहलवान जी मैं बहुत ठीक हूँ। तो आप एक बार मेरे से संपर्क करें। मेरा नंबर है 9810253560। जय भारत, जय हिंद।